आराम से हौली हौली। हाँ हौली, कोई गलती नहीं है, आराम ताना है। रस्ता भी टाइट कर दे जाए नाल थोड़ा आगे को चलेगा। थोड़ा नजदीक आ जाए ना तो आधा आगे करके कुत्ता ले लेना। आराम से आराम से आराम से। कोई बात ना, साफ बना दिए। कुत्ते को फड़ के रखी सवार के। चल आगे आगे वो ले तू हाथ पकड़ा। हाथ पकड़ा नहीं ज्यादा देख रहे हो इस पे कुत्ता कब